एक्शन मोड रे नुआपड़ा पुलिस धरा पड़ुछंती जणे परे जणे बेआईन कफ सिरप बेपारी पुणी नुआपड़ा रे एक टाटा एसी गाड़ी 8123 बोतल कफ सिरप जबत होइछे। 4 जन को गिरफ्त करिछि पुलिस। समान हेले खरियार रोड रो रमेश साहू, प्रकाश कुकरेजा, कोमनार संजय जोशी, सुमित कुमार बैठक सांबादिक सम्मिलन करी नुआपड़ा एसपी विनीत अग्रवाल ए सूचना देछंती। पूर्वरु बेआईन कफ सिरप कारोबार अभियोग रे किंगपिन आवेद हुसैन 7 जन को बांधिथिला पुलिस। नुआपड़ा जिलार सदर और कोमना ब्लॉक रे ए कारोबार चलिथिबा बेले एसपी को निर्देश रे नुआपड़ा थाना अधिकारी आदित्य महाकुड़ एक टीम गठन करबा सह दिन राति कोरेक्स व्यापारी को धरिबा पई विभिन्न स्थान रे चढ़ाऊ कइथिले। छत्तीसगढ़ रायपुर पटु नुआपड़ा दे कोमना जाउथिबा एक टाटा एसी गाड़ी को जब्त करा जेथिबा बेले 4 जन को धरिबारे सफल होइछि पुलिस। सिलदा ठारे गाड़ी अटकाई मजिस्ट्रेट और ड्रग इंस्पेक्टर को उपस्थिति रे जांच करा जायतला। गाड़ी रो 64 पेटी कफ सिरप जब्त कइथिले जार मूल्य 10 लाख टंका हेबो। या सह 2टी मोबाइल फोन एस्कफ नाम बहु संख्यार स्टिकर जबत करा जायछि। कफ सिरप भली निशा कारोबार एबे पश्चिम ओडिशा को कब्जा करिछि। न्यूज 7 रे स्टिंग पर सिरप स्लो पॉइजन पर सामना को आसितला सत पश्चिम ओडिशा रे बेआईन कफ सिरप कारोबार रो खुलासा कइतला न्यूज 7। आ एहा परे जनक परे जणे कफ सिरप माफिया धरा पडुछन्ते। पेटी पेटी कफ सिरप जबत हेउछि। जेतेबेले गाड़ी रो चेकिंग हैला इन प्रेजेंस ऑफ एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एंड ड्रग इंस्पेक्टर नुआपड़ा से आम 8123 बॉटल्स ऑफ कफ सिरप सीजर करछु। ए बाबत रे 4टा लोक अरेस्ट होइछंती एंड फर्दर इन्वेस्टिगेशन ऑन अछि। आमे तार रूट्स को बाहर करिया पई चेष्टा करछु। न्यूज 7 रो स्टिंग ऑपरेशन परे गोटे तथ्य सामना को आसुची। धरपकड़ जोरदार करा जाउची एवं एभली क्षेत्र रे गिरफ्तारी संख्या 30 रे पहुंची। किंतु गोटे कथा सामना को आसुची जे नुआ नुआ माफिया नुआ नुआ बेपारी एथिरे धरा पड़ुछंती। नुआपड़ा रे एक टाटा एसी गाड़ी 8123 बोतल कफ सिरप जबत होइछि। 4 जन को गिरफ्त करिछि पुलिस। सेमाने हेले खरियार रोड रो रमेश साहू, प्रकाश कुकरेजा, कोमनार संजय जोशी, सुमित कुमार बैठारू सांबादिक सम्मिलन करी नुआपड़ा एसपी विनीत अग्रवाल एने सूचना देछंती। कारण न्यूज 7 पक्षरु एने एक स्टिंग ऑपरेशन करा जेतिला। सिरप स्लो पॉइजन नारे तापरे ही सत सामना को आसीतिला जे एही सिरप नारे किभली भाबरे पिला माने औषध किनी याकू निशा भाबरे व्यवहार करछंती। खास करी युवा गोष्ठी ठारू आरंभ करी अनेक व्यक्ति माने एहार कब्जा रे पड़ी जाइछंती। किंतु सेमानकु किभली भाबरे मुकुला जाई परिबो से दिगरे प्रयास करा जिबा सहित वर्तमान ए दिगरे प्रयास करा जाउची। धरपकड़ आरंभ हो जाइछि। गोटिए परे गोटिए माफियाक पाखरे पुलिस पहुंचुची। ए प्रसंग रे अधिक सूचना देबा पई हम सहित फोन लाइन रे जोड़ैछंती हम प्रतिनिधि सुशांत कर। सुशांत, कोन अधिक सूचना सामना को आसुची एने गिरफ्तारी को किभली भाबरे देखुचंदी? निहाती भाबरे देखत लड़ेने न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर एक्शन मोड को आसीथिला नुआपड़ा पुलिस। हम निहाती कहि पा गोटिए परे गोटिए पूर्व देखत जिभली भाबरे 7 जन गिरफ्त होइतिले कफ सिरप मामला रे। आज पुणी 4 जन को गिरफ्त करछि नुआपड़ा पुलिस। एवं जेतु कहा जाउछि कफ सिरप रो व्यापार जेतु कोमना ही तार पेट्रोल स्थली एवं नुआपड़ा शहर को तार सप्लाई होतिला। गत काली तो रायपुर अंचल गोटे टाटा एस गाड़ी रे 8000 रु ऊर्ध पक्षर आसुवा बेले कौन सूत्र खबर पाई नुआपड़ा पुलिस सिलदा पाखरे पहुंची एवं सेठारे गाड़ी सह कफ सिरप जबत कर 4 जन को गिरफ्त करिछि।